Okay, class 10 students. So let's come up with the lecture 3 and what we have decided ki we will be doing electricity, the second part. Okay, so we will be doing electricity, the second part of electricity. Okay, now the last class we have seen the properties of the charge particle, how they form the electric current. And we will do it once more. What is current? The current is stated as net flow of charge. Net flow of charge across any cross-sectional area. Across any cross-sectional area per unit time. Per unit time. And what is the unit of this thing? We tell this thing as ampere. Means, sir, how it is coming ampere? Well, a simple thing, sir. Sir, charge, the unit of charge is coulomb and unit of time is second. So what is 1 ampere? 1 ampere is defined as the net amount of charge. The net amount of charge of how much coulomb? 1 coulomb has been transferred across the cross-sectional area in 1 second. In 1 second. So this is the basic formation of the current. Now, point is, sir, in the last class we have assumed when the electrons was flowing. Chalo, we will show the diagram once more. Ki when an electron is coming from this end to the other end. Chalo. Suppose, sir, what is this? Sir, what is this? Last class we have stated, we have created what? We have created a potential difference. We have created a potential difference. You keep in mind these terms. In the last class, we have seen all these things. A is termed as the higher potential. B is termed as the lower potential. A is termed as the higher potential. B is termed as the lower potential. Now we have connected a battery. Now what a battery does? People have confusion. What is the usefulness of a battery? First, what is the usefulness of the battery? It creates a potential difference. First usefulness, it creates a potential difference. And what is the next thing? When this electron comes to this positive thing, it pushes the electron. Now, note this thing, very important. This bigger one, people will say, sir, it is termed as the positive plate, it is termed as the negative plate. I agree with you. This is the positive plate, this is the negative plate. I completely agree. But what is the inner mechanism of the battery? We don't need to learn this thing. First, we need to have the understanding. What it does, when this electron travels throughout the wire and reaches a positive terminal. So it throws the negative from this terminal to the other terminal. It throws the negative one. This is the electron which reaches this terminal. It throws the electron from this terminal to the other terminal. What it is actually doing? It is maintaining a continuous flow. It is maintaining a continuous flow of charge. So It maintains a continuous flow of charge. It maintains a continuous flow of charge. So right now we will be dealing with only these two things. The battery creates a potential difference. It maintains a continuous flow of charge. But this is this thing. Now we will be doing something interesting of this portion. Chalo, you have a note. We will rub this thing off right now.
Now, sir, what we were talking of? What we were talking of? We were talking of something like this. Chalo. We won't be. Okay, chalo, this is B, terminal B. This is terminal A. Now, what I have told you, ki, when a potential difference is created between A and B, when the potential difference is created between A and B, assuming what? Assuming VA is higher than VB, then what happens? Then the free electrons will move towards the higher potential. The free electrons will move towards the higher potential. Now, how they will move? Now see, the atoms are present inside the material. We know this thing. Atoms are present inside the material. Now these are solid blocks. So the free electron, while moving, get obstructed by the solid atoms or the atoms present. They again deviate and again they move, find the spaces, they move. So the movement is not along a straight line. So these free electrons, now this point is very interesting. These free electrons do collide with the atoms. Atoms collide, then again they find their way and again they move. Again collision, again movement. Okay, so what we see, and next point, repeated collision occurs during motion. Repeated collision. Ek bar dhakka khaya, fir jagah banaya, fir wapas jane ki koshish ki, wapas dhakka khaya, wapas jagah banaya, wapas jane ki koshish ki, wapas dhakka khaya. ऐसे धक्का खाते वो भी एकदम लास्ट पे आके पहुंचा. एकदम सही बात है भाई. ये एटम्स, ये इलेक्ट्रॉन्स क्या है? ये इलेक्ट्रॉन्स हमारे जिंदगी का ही एक सवाल है. सर हम लोग जाते हैं धक्का खाते हैं, वापस जाते हैं धक्का खाते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स वैसे ही चलता है. ओके, सो ये जाएगा धक्का खाएगा, सीख मिलेगा, वापस जाएगा धक्का खाएगा, वापस जाएगा धक्का खाएगा, फिर वो अपने टर्मिनल पे आके पहुंचेगा. ओके, सो ये जो धक्का खाना, रिपीटेड कोलिशन, ए रिपीटेड कोलिशन मतलब क्या? ये धक्का इज व्हाट? ऑब्स्ट्रक्शंस. धक्का मींस दिस कोलिशन इज द ऑब्स्ट्रक्शन फेस्ड ड्यूरिंग मोशन. द ऑब्स्ट्रक्शन फेस्ड ड्यूरिंग मोशन इज टर्म्ड एज the resistance. Yes, this is a beautiful point. The obstruction faced during the motion is termed as the resistance. Bas. We have easily come on to what is the concept of resistance. Sir, ab kya? Ab ye sab zyada theory ho gaya. Ab sir directly ekdam numericals pe chalte hain. थोड़ा इजी चीज करते हैं, फिर थोड़ा इंटरेस्टिंग कुछ करते हैं. ये तो एकदम थियोरेटिकल बेस है. मैं ये रेजिस्टेंस क्या है ये समझाने के लिए तुमको ये सब बताया. अभी हम लोग ये सब नहीं करेंगे, अभी हम लोग थोड़ा और इंटरेस्टिंग सा कुछ चीज करेंगे. चलो देखते हैं. Now, सर अब क्या इंटरेस्टिंग की चीज करना बाकी है? सर एक चीज पकड़ लो. सर सोचो ये कंडक्टर है.
Now we will assume two things. First of all, we will assume two things. Now this is a conductor. This is a conductor, fine. This is the length of the conductor. This is the length of the conductor. Sir, what sort of conductor? We write something cylindrical and uniform. Sir, what it means? Sir, cylindrical and uniform. इसका मतलब क्या हुआ? Sir, इसका मतलब हुआ uniform का मतलब हुआ same cross sectional area. Same cross sectional area across the length. Please keep in mind, this is very interesting. In class 12, we will not be doing the same cross section area. We can have different cross section area. But for class 10, we will be doing same cross section area. इसका मतलब ये हुआ, ये जो तुम्हारा cross section area है, A. इसको हम लोग बोल सकते pi छोटा r square. और ये छोटा r क्या होगा? ये छोटा r होगा radius of the cylinder. बस यही सर. और अगर तुमको बताया गया व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर, अरे सर एक ही सिलेंडर है, एक ही भाई सिलेंडर है, तो वॉल्यूम क्या होगा? सर वॉल्यूम ये आपने पढ़े होंगे पाई आर स्क्वायर इनटू एल. सर वॉल्यूम क्या क्या जरूरत है? सर कुछ जरूरत नहीं है वॉल्यूम का, बस मैं ऐसे स्टाइल मार के लिख रहा हूं. ओके, नाउ फॉर अ सिलेंडर कोई भी एक सिलेंडर के लिए तुमको पता होना चाहिए सर वॉल्यूम इज कॉन्स्टेंट. तुमको क्या पता होना चाहिए? वॉल्यूम इज कॉन्स्टेंट. चलो सर एक चीज देखते हैं. क्या देखते हैं कि अभी सर ये जो हमने बताया कि रेजिस्टेंस, ये एक्चुअली एक्सप्रेशन क्या है? ये एक्सप्रेशन को हम लोग डिराइव कर लेंगे, बट वो क्लास 12 में करेंगे. अभी हम लोग सब सिर्फ एक्सप्रेशन को नोट करेंगे. सर रेजिस्टेंस का एक्सप्रेशन होता है रो एल बाय ए. ये रो क्या है? सर रो का मतलब है रेजिस्टिविटी ऑफ द मटेरियल. रेजिस्टिविटी ऑफ द मटेरियल मतलब हर एक मटेरियल का अलग अलग रेजिस्टिविटी होगा. If it is a copper wire, it will have a different resistivity. If it is an aluminium wire, it will have a different resistivity. So resistivity changes from material to material. See, resistivity is material dependent. Resistivity is what? Material dependent. और भी कुछ है क्या? हाँ सर, और भी कुछ है. सर, resistivity also ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो लोग नहीं बोलते हैं, इसको जान लो. ऑल्सो डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर. रेजिस्टिविटी ऑल्सो डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर. क्या बात बोल रहे सर, रेजिस्टिविटी टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है? हाँ, तो क्या होगा सर? देखो अभी हम लोग ज्यादा कुछ नहीं करेंगे, अभी हम लोग छोटा सा केस करेंगे जिसमें मैं तुमको एक छोटा सा चीज बताऊंगा, ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है. ओके, सो व्हाट वी विल बी डूइंग. ओके, सो बिफोर दैट आई होप दिस पोर्शन इज क्लियर, यू नोट इट डाउन. ओके, गिव अ पॉज, देन नोट इट डाउन, देन यू विल प्रोसीड टू द नेक्स्ट टॉपिक. सर अब सर ये L क्या है? L हो गया तुम्हारा लेंथ, A हो गया तुम्हारा क्रॉस सेक्शन एरिया. अब सर आपने बोला रेजिस्टिविटी डिपेंड्स ऑन द टेम्परेचर, इसका मतलब क्या हुआ? हाँ, मैं ये सिर्फ लिखूंगा फॉर कंडक्टर, बाकी चीज जानने की कोई जरूरत नहीं भाई. तुमको सिर्फ कंडक्टर के बारे में फोकस रहना होगा क्योंकि तुम लोग क्लास 10 हो और ये सब क्वेश्चन एनटीएससी या फिर ओलंपियाड में आ सकता है, स्कूल में जनरली मैंने देखा नहीं आने के लिए. फॉर कंडक्टर एज टेम्परेचर इंक्रीजेस keep in mind, as temperature increases, resistivity also increases. लोग बोलते सर हम लोग को तो ये पता नहीं था, हम लोग को मालूम था रेजिस्टेंस बढ़ता है. भाई गलत बात है, क्योंकि रेजिस्टेंस डिपेंड करता है रेजिस्टिविटी के ऊपर. रेजिस्टिविटी बढ़ता है देन ओनली
रेजिस्टेंस बढ़ेगा, देन ओनली रेजिस्टेंस बढ़ेगा। भाई मैं इंस्टीट्यूट में पढ़ाता था, वहां पर एक सर से मेरा एक दिन पंगा हो गया था, बहुत बड़ा टीचर था वो, पंगा हो गया था, मुझे याद भी याद है। ओके, उसने बोला था कि भाई टेम्परेचर बढ़ने पे रेजिस्टेंस बढ़ता है, रेजिस्टिविटी कांस्टेंट है। मेरे से झमेला हो गया भाई, मेरा इज्जत पे लग गया कि भाई मुझे जितना फिजिक्स पता है उसमें तो रेजिस्टिविटी बढ़ता था, रेजिस्टिविटी बढ़ने के बाद रेजिस्टेंस बढ़ता है। उसने मुझे चैलेंज कर दिया, बोला आप बुक ला के दिखाओ फिर मैं मान जाऊंगा। मैंने क्या किया, मैंने जाके एक बुक ले लिया। कौन सा बुक लिया भाई, एकदम रजनी खैलिडे उठा लिया कि भाई तुम इसके ऊपर तो बोल नहीं सकते। मैंने उसके हाथ पे बुक दे के बोल दिया कि भाई देख लो कि कौन क्या चीज होता है, बहुत बड़ा फैकल्टी है यार कि रेजिस्टिविटी बढ़ता है। फिर बंदा चुप हो गया कि भाई इतना साल पढ़ाने के बाद आपको ये भी मालूम नहीं कि रेजिस्टिविटी बढ़ता है, बाद में रेजिस्टेंस बढ़ता है। कि ये मैंने फिर बाद में बहुत सारे स्टूडेंट से ये क्वेश्चन पूछा था कि सर क्या होता है रेजिस्टिविटी, तो सारा स्टूडेंट लोग बोलते हैं रेजिस्टेंस बढ़ता है, रेजिस्टिविटी कॉन्स्टेंट है। गलत बात है। अगर कोई भी बच्चा क्लास 12 का बुक सही से पढ़ेगा उसको मालूम पड़ेगा कि रेजिस्टिविटी पहले बढ़ता है, उसके इफेक्ट रेजिस्टेंस बढ़ता है। लोग सोचते क्या है कि रेजिस्टिविटी मटेरियल के वजह से कांस्टेंट है, नहीं भाई टेम्परेचर बढ़ेगा। मैं एक चीज बोल सकता हूं, चलो मैं वो भी बोलूंगा, तो चलो एक बार छोटे से बोल ही देते हैं। रेजिस्टिविटी ना एक चीज होता है वो इसको बोलते हैं प्रोपोर्शनल, इसको हम लोग क्या बोलते हैं प्रोपोर्शनल बाय वन बाय रिलैक्सेशन टाइम। बस दिस सेगमेंट इज ओनली फॉर द इंटरेस्टेड स्टूडेंट। अब ये सर रिलैक्सेशन टाइम क्या हुआ, सर रिलैक्सेशन टाइम हुआ कि फ्री इलेक्ट्रॉन जा रहा था एक धक्का मिला उसको, एक धक्का मिला, उसने वापस अपना जगह बनाया, वापस जाके एक और धक्का मारा। ये जो रिलैक्सेशन टाइम है ये हुआ टाइम बिटवीन टू कंसेक्यूटिव इंटरवल्स, टाइम बिटवीन टू कंसेक्यूटिव इंटरवल। अब तुम लॉजिक से सोचो कि अगर तुम टेम्परेचर बढ़ा देते हो तो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट क्या होगा, फास्टर हो जाएगा या फिर स्लो हो जाएगा। सर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट फास्टर हो जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट फास्टर बन गया तो वो धक्का खाएगा, बट उसका टाइम का गैपिंग क्या हो जाएगा, सर टाइम का गैपिंग कम हो जाएगा क्योंकि वो जल्दी जल्दी मूव किया। तो हम लोग ऐसे बोल सकते हैं एज टेम्परेचर इंक्रीजेस डेल्टी मतलब क्या हुआ, ये हुआ आपका, ये जो हुआ ये, इसको हम लोग बोलते हैं डेल्टी डिक्रीज कर गया। अगर डेल्टी डिक्रीज कर गया तो रेजिस्टिविटी क्या हो गया, रेजिस्टिविटी इंक्रीज हो गया। रेजिस्टिविटी अगर इंक्रीज हुआ तो रेजिस्टेंस क्या होगा, रेजिस्टेंस इंक्रीज करेगा, और रेजिस्टेंस अगर इंक्रीज करेगा तो क्या होगा, आएंगे बाद में। तो ये हुआ आपका फंडामेंटल्स ऑफ रेजिस्टेंस, हाउ इट डिपेंड्स अपॉन द रेजिस्टिविटी, इट डिपेंड्स अपॉन द लेंथ, इट डिपेंड्स अपॉन द क्रॉस सेक्शनल एरिया, वी विल टेल इट लेटर ऑन। ओके, सो आई होप दिस सेगमेंट इज कंप्लीट। चलो Now, sir, थोड़ा वही resistance पे आ जाते हैं। चलो, let's talk about the resistance. What we have seen? We have seen resistance is equals to rho L by A. Yes, sir, आपने अभी बता दिया कि सर अब क्या करें? Temperature को बढ़ाए या फिर घटाए? भाई, अभी के लिए तुम temperature को constant रखो। सोचो यार, ये temperature constant है। ये बढ़ेगा तो resistivity बढ़ेगा। Resistivity बढ़ेगा तो resistance बढ़ेगा। चलो कोई बात नहीं, अभी टेम्परेचर तो कांस्टेंट मान के चलते हैं। चलो ठीक है सर, तो रेजिस्टिविटी क्या हो गया, कांस्टेंट फॉर अ मटेरियल, हर एक मटेरियल की रेजिस्टिविटी कांस्टेंट हो गया। अब आएगा ये लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया के ऊपर। सर क्या आप ऐसे बोल सकते हो स्टाइल मार के, हाँ
सकता हूँ स्टाइल मार के, सर ये क्या हो गया, रो एन स्क्वायर बाय वॉल्यूम हो गया, हाँ सर हुआ, सर ये भी तो आप बोल सकते हो ना, हाँ सर हम ये भी बोल सकते हैं, सर ये आप क्या कर रहे हो, सर बोर्ड पे थोड़ा स्टाइल मार रहे हो और कुछ नहीं कर रहे, अब थोड़ा और चीज पे आएंगे, सर क्या, अब सर ये क्वेश्चन भी आ गया है आपका, कि क्वेश्चन को ध्यान से सुनो, ये बहुत जगह लोग मिस्टेक करते हैं, इफ लेंथ ऑफ द वायर इज इंक्रीज्ड टू, मैं एकदम डायरेक्ट एन टाइम्स कर रहा हूं, हाँ इंक्रीज्ड टू एन टाइम्स ऑफ इट्स लेंथ, इफ द लेंथ ऑफ द वायर इज इंक्रीज्ड टू एन टाइम ऑफ इट्स लेंथ, ओके फाइंड द परसेंटेज चेंज इन द रेजिस्टेंस ऑफ द वायर। अच्छा एक बार मैं देख लेता हूं कैमरा का रिकॉर्डिंग ऑन है या नहीं, क्योंकि बाद में क्या होता है अगर बाय चांस से बंदा ऑफ हो गया तो गड़बड़ हो जाएगा। अरे हाँ सर ऑन है, बहुत बढ़िया। चलो ये सम को थोड़ा ध्यान से देखो, ये लेंथ इंक्रीज भी हो सकता है डिक्रीज भी हो सकता है, इसका मतलब क्या हुआ, आंसर सर इट इज वेरी इजी व्हेन यू हैव टू अंडरस्टैंड टू की टर्म्स इन दिस क्वेश्चन, फर्स्ट इज इंक्रीज्ड एंड इज टू, ये दोनों चीज को ध्यान से देखो, एक हो गया ये इंक्रीज वाला टर्म और एक हो गया टू वाला टर्म, इसका मतलब क्या हुआ, इंक्रीज और टू में क्या है फंडा क्या है, सर इंक्रीज का मतलब क्या हुआ, तुम वो जो वायर है उसको कुछ नहीं करोगे, हाँ उसको कुछ नहीं करेंगे ना सर, उसको तुम कुछ नहीं करोगे, उसको जैसा रहना है वैसे ही रहने दो, उसके बाद तुम वायर ऐड करते जाओ, वायर तुम क्या करते जाओ ऐड करते जाओ, कितना वायर ऐड करूं सर, आ रहे कितना वायर ऐड करूं, बट वो जो बंदा है उसको भाई तुम परेशान मत करो, उसको जैसा रहना है रहने दो, चलो सही बात है, अब कितना वायर ऐड करूं वो बाद में, तो पहले लिखने का स्टाइल देखो, L इनिशियल अगर L नॉट है मतलब इनिशियली तुम्हारा लेंथ था L नॉट पकड़ लो, और एरिया इनिशियल क्या है A नॉट, तो लेंथ फाइनल क्या हो गया, सर कैसे पता चलेगा, सर ये देखो 2 मतलब क्या हुआ, 2 मतलब 2 n times का मतलब हुआ तुम्हारा फाइनल लेंथ हो गया n times of L नॉट, ये जो इंग्लिश, ये इंग्लिश है भाई, ये फिजिक्स का कुछ चीज नहीं है, द लेंथ इज इंक्रीज 2n times, मतलब final length हो गया n times of L naught, तुमने cross section area change किया, नहीं भाई सर मैंने तो एक extra करके add किया, तो area final हो गया तुम्हारा A naught, खत्म सर एकदम बात खत्म। अब सर अब calculate कैसे करना है, सर देखो area change हुआ, सर area change नहीं हुआ, तो percentage change को कैसे लोग लिखेंगे, R final माइनस आर इनिशियल बाय आर इनिशियल इनटू 100, सर क्या आता है सर आर फाइनल, सर जो बच्चे हैं उसके लिए एक बार हम लोग कर देते और जो बड़े हो गए वो एकदम डायरेक्ट कर सकते, रो एल नॉट बाय ए नॉट इज रेजिस्टेंस इनिशियल फाइनल हो गया, चलो यहां पर एक बार लिख ही देते हैं, रो एल नॉट बाय ए नॉट, रो फाइनल है गया n टाइम्स ऑफ रो l नॉट बाय a नॉट, अगर तुम फाइनल बाय इनिशियल करोगे तो कट के क्या रहेगा सर, आपका n माइनस 1 इनटू 100% रहेगा, तो व्हाट इज द परसेंटेज चेंज, व्हाट इज द परसेंटेज चेंज, परसेंटेज चेंज हो गया n माइनस 1 इनटू 100%, ये हो गया पहला ब्यूटीफुल सा चीज, जब तुम्हारा यहां पर है इंक्रीज, और अगर डिक्रीज मतलब क्या हुआ सर, डिक्रीज मतलब कुछ नहीं, इस वायर को तुम कंप्रेस नहीं करोगे, इस वायर को क्या करोगे कट करोगे, काटते जाओ कंप्रेस, वायर को लेकर तुम कुछ मत करो, या फिर एक्स्ट्रा वायर ऐड करो या फिर इसको काटते जाओ, वायर को तुम स्ट्रेच मत करो, ओके वो गलत हो जाएगा,
तो अब सर एक नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, यही काम Now, next, what is the topic? Sir, next is the same question. If the length is increased by n times, आप देखो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा. बस वही question है सर, percentage निकालना पड़ेगा. बस आपने क्या किया? देखो मैंने क्या दो वर्ड को यार ध्यान से देखना पड़ेगा. एक हो गया इंक्रीज, एक हो गया बाय. इंक्रीज का मतलब क्या हो गया सर? सॉल्यूशन लिख देते यहाँ पर. इंक्रीज मतलब मैंने उस वायर को लेकर छेड़खानी नहीं की, मैंने एक्स्ट्रा वायर ऐड किया, एकदम ऐड किया. बाय का मतलब हुआ, बाय का मतलब बाय एन टाइम्स, मतलब तुम्हारा एल इनिशियल अगर एल नॉट है, एल फाइनल होगा, ओरिजिनल प्लस एन टाइम्स. ये सर इंग्लिश था, मुझे मालूम नहीं था इंग्लिश ऐसा होता है. मैं भी छोटा था तो ये गलत कर बैठा था. जब मेरा सर ने बता दिया कि सर ये इंग्लिश का खेल है, फिर मुझे समझ में आ गया. और ये एरिया इनिशियल ए नॉट है और एरिया फाइनल भी ए नॉट है, तो तुम्हारा परसेंटेज चेंज कितना होगा सर? आर फाइनल बाय आर इनिशियल माइनस वन इंटू हंड्रेड. Sir, what is this? Right now it will be n plus 1 minus 1 into 100%. तो ये हो गया तुम्हारा 100n%. बहुत बढ़िया सर, एकदम इजी है. सर डिक्रीज भी होगा, डिक्रीज करोगे तो क्या होगा? L not minus n n. Okay, चलो भाई तुमको समझ में आ गया. Now sir एक सबसे बड़ी बात. Next question है, if the wire is stretched to n times, भाई अब तो बेटा गड़बड़ हो गया. सर स्ट्रेच टू n times का मतलब क्या हुआ? स्ट्रेच टू मतलब हुआ, सुनो ध्यान से, ये वर्ड पे ध्यान देना पड़ेगा. स्ट्रेच, ये स्ट्रेच का मतलब क्या हुआ? वी आर यूजिंग the same wire, we are using the same wire. ना मैं उसको एक वायर एड कर रहा हूं, ना मैं उसको काट रहा हूं. स्ट्रेच का मतलब है तुम भाई आइदर उसको टान के बड़ा कर सकते हो या फिर कंप्रेस कर सकते हो, या ठीक है, यू आर यूजिंग द सेम वायर. तुम दूसरा वायर यूज नहीं कर सकते हो या फिर कैंची यूज नहीं कर सकते, उसको ही यूज करो. ओके, हाथ और वायर. So, क्या होगा सर? उस वायर का यूज करना मतलब एक चीज आ गया, वॉल्यूम है कॉन्स्टेंट. चलो सर स्ट्रेच टू नहीं करके एकदम डायरेक्ट बाई कर देते, बाई करो, स्ट्रेच बाई इंटेंस, एकदम ब्यूटीफुल हो जाएगा फिर. तो सर कैसे क्या करना है? स्ट्रेच बाय इंटेंस, देखो एल इनिशियल अगर एल नॉट है, ए इनिशियल एरिया इनिशियल है तुम्हारा ए नॉट. अब देखो मैंने तुमको क्या बताया सर? सर वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है. हाँ सर वॉल्यूम कांस्टेंट है. तो मैंने तुमको एक एक्सप्रेशन दिखाया था ना, रो एल स्क्वायर बाय वॉल्यूम. हाँ सर आपने ये दिखाया था, या फिर मैंने तुमको ये दिखाया था रो इनटू वॉल्यूम बाय ए स्क्वायर. हाँ तुम किसी को भी यूज कर सकते हो, बस तुम्हें देखना है चेंज कौन कर रहा है. यहां पर लेंथ चेंज किया, एल फाइनल एन प्लस वन टाइम्स ऑफ एल नॉट, ए फाइनल क्या हो नहीं हो मुझे नहीं पता सर. सेम तो नहीं रहेगा ऑब्वियसली, ए डैश रह जाएगा. क्या होगा ये बाद में देख लेंगे. भाई हमको क्या क्या चाहिए? हमको चाहिए परसेंटेज चेंज.
देखो बहुत सारे लोग क्या करते हैं यहाँ पर निकालते हैं, हम लोग वैसे नहीं करेंगे, एकदम डायरेक्ट मार देंगे। परसेंटेज चेंज का मतलब क्या हुआ, आर फाइनल बाई आर इनिशियल बाई आर इनिशियल इनटू 100 और यहाँ पर परसेंट लगा दो। सर जो बंदे के पास थोड़ा सा भी बुद्धि है वो क्या करेगा, आर फाइनल का मतलब क्या होगा, आर चलो एक बार लाइन एल फाइनल बाई एल इनिशियल का पूरा का होल स्क्वायर माइनस 1 into 100। अगर भाई तुमको समझ में ना आए तो थोड़ा मैथमेटिक्स पढ़ा करो। सर आर फाइनल इज रो एल फाइनल स्क्वायर बाई वॉल्यूम, आर इनिशियल मतलब क्या हुआ, रो एल इनिशियल स्क्वायर बाई वॉल्यूम, तो एल फाइनल बाई एल इनिशियल का पूरा का होल स्क्वायर माइनस 1। अब भाई एल फाइनल और इनिशियल का पूरा का होल स्क्वायर क्या होगा, सर एन प्लस 1 का होल स्क्वायर माइनस 1 into 100। ये बहुत ब्यूटीफुल सम था, एन स्क्वायर प्लस 2n into 100%। ये हो गया तुम्हारा फाइनल परसेंटेज चेंज इन द रेजिस्टेंस। अब तुमको अगर स्ट्रेच बाई बोला गया, अभी अगर स्ट्रेच टू बोला जाता तो सर क्या होता, ये एन प्लस 1 के जगह क्या हो जाता, एन एल हो जाता। यही एक डिफरेंस होता, एन प्लस 1 के जगह तुम्हारा एन एल हो जाता, बस तुम्हारा सम हो जाता। और भी ये सम को करने के एक और तरीका है, ये अगर अच्छा लगे तो ताली मारो भाई घर बैठ के, विराट कोहली जब खेलते हैं तुम लोग ताली मारते हो, हम लोग भी अकेला खेल रहे हैं, कोई क्लासरूम में कुछ नहीं है तो हम लोग को ताली वहां से भी मार सकते हो। सर एक और चीज हम लोग करेंगे, सर यही चीज एरिया निकालने के बाद बहुत क्वेश्चन में आता है कि सर व्हाट इज द फाइनल क्रॉस सेक्शन एरिया। कोई बात नहीं सर, आपने क्या बोला, आपने बोला कि भाई वॉल्यूम तुम्हारा कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट का मतलब क्या हुआ, एल इनिशियल इनटू ए इनिशियल ए फाइनल इनटू एल फाइनल, ये हो गया तुम्हारा सिंपल सा फंडा। L initial का value L not है, A initial का value A not, A final का value पता नहीं, ऐसे रहने दो, ये क्या होगा N plus 1 into L not, तो तुम्हारा A final हो गया A not divided by N plus 1। अब बहुत सारा बुक में ऐसे ही किया हुआ है, हम लोग भी कर सकते हैं, ऐसी दिक्कत नहीं, बट वो एक शॉर्टकट है। तो रो L not by A not, R final क्या होगा, रो n plus 1 into l not divided by a final, अब a final का मतलब क्या हुआ, a not divided by n plus 1, तो सर actually तो वो ऊपर ही चला गया ना, सर मेरा ही वाला तुम कर रहे हो, बस मैंने थोड़ा स्टाइल मारा, आपने स्टाइल नहीं मारा, क्या गलत है भाई, एकदम सही है, कोई भी करो चलेगा। तो ये हुआ एक छोटा सा चीज। नाउ क्वेश्चन में कभी कभी ये भी देता है कि देखो ये भी, A wire is tripled on itself. Tripled on itself. इसका मतलब क्या हुआ? Tripled on itself का मतलब क्या हुआ भाई? इसका मतलब क्या हुआ? एक वायर था, तुमने उसको तीन भाग में ऊपर कर दिया. Tripled on itself. Okay? सही बोला ना? Tripled on itself का मतलब ये बढ़ गया या फिर fold हो गया? या भाई इंग्लिश मेरा थोड़ा कच्चा है, जो भी है देख लेना बुक में एक बार देख लेना। ट्रिपल का मतलब या शायद फोल्डेड हो गया, ओके ना, ट्रिपल ऑन इटसेल्फ मतलब क्या हुआ, तीन टाइम्स, मतलब एल इनिशियल अगर एल नॉट है, एल फाइनल, ट्रिपल ऑन इटसेल्फ, ए भाई इंग्लिश को थोड़ा देखना पड़ेगा, एक बार देख लेना, हाँ आइदर थ्री एल नॉट होगा, हाँ ट्रिपल ऑन इटसेल्फ, ट्रिपल ऑन इटसेल्फ, ट्रिपल क्या मतलब क्या फोल्डेड, नहीं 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 ट्रिपल का मतलब एक्सटेंशन, हाँ चलो इंग्लिश का बहुत प्रॉब्लम है भाई, इंग्लिश पढ़ा नहीं स्कूल में हमें, ओके क्या किया जाए, जब इंग्लिश ही पढ़ा नहीं सही से तो क्या किया जाए, एक बार देख लेना, एक बार चेक कर लेना। ट्रिपल ऑन इटसेल्फ का मतलब आइदर दो केस होगा, आइदर स्ट्रेच या फिर फोल्डेड, ठीक है, हाँ फोल्डेड ऑन इटसेल्फ का मतलब ये शायद ट्रिपल रियली होगा, ओके हाँ ये सारा केस जो मैं बोलने की कोशिश कर रहा था, ऑल द केसेस ट्रिपल ऑन इटसेल्फ डबल ऑन इटसेल्फ का मतलब क्या हुआ, वो जो वायर है वही सेम वायर है, उसको तुम चेंज नहीं कर रहे, मतलब ये स्ट्रेच वाला केस, ठीक है।
चलो ना, अब सर एक ब्यूटीफुल चीज पे आते हैं। चलो सर ये सब सर रेजिस्टेंस के बारे में हो गया, सब अब क्वेश्चन पूछेगा सर वो सीरीज पैरेलल ये क्या है। आएंगे भाई आएंगे, थोड़ा शांति रखो, आएंगे जब आएंगे तब मत बोलना सर क्यों आ गए, अभी शांति रखो थोड़ा। ये सब चल रहा है बच्चे बच्चे चीज, ये सब कर लो पहले। सर ये रेजिस्टेंस का एक चिन्ह है, दिस इज अ सिंबल, ओके डिटरमाइंड एज आर, इसको ए बोल दो, इसको बी बोल दो, ओके। अब सर रेजिस्टेंस का जब तुम्हें चिन्ह पता चल गया, अब कौन सा टर्मिनल, सोचो मैंने क्या बोला, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो टुवर्ड्स द हायर पोटेंशियल, एक देखो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो फ्रॉम लोअर टू हायर पोटेंशियल। बेटा करंट इलेक्ट्रॉन के उल्टा साइड में आता है तो हम लोग क्या बोलेंगे, करंट फ्लोज फ्रॉम, इसको थोड़ा ऐसे लिखे, हायर टू लोअर पोटेंशियल। याद रखो ये कभी मत भूलना, करंट फ्लोज फ्रॉम हायर टू लोअर पोटेंशियल। अब सर ये करंट का वैल्यू तुम लोग निकालते कैसे हो, बोलो सर ये एक निकालने की चीज है। बोलो देखो सर कोई भी एक सेगमेंट को चूज करो, कोई भी एक सेगमेंट, ओके टेक एनी टू पॉइंट्स, नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, टेक एनी टू पॉइंट्स such that only one resistance is present, या फिर एक resistance अगर ना हो तो उसको एक बनाओ, उसको एक बनाना पड़ेगा, so that only one resistance is present or made. Present or made का मतलब क्या हुआ सर, either तुमने बनाया या फिर already था। नेक्स्ट इज दैट सर कोई भी दो पॉइंट, ये जो R है ये R सोचो इक्विवेलेंट है, सोचो कि ये बहुत बड़ा सर्किट हो सकता था, मैंने उसको छोटा बना दिया, मैंने उसको क्या बना दिया, छोटा बना दिया, एक ही रेजिस्टेंस का सर्किट बना दिया। ये हम लोग सीखेंगे भाई, आज ही सीखेंगे, ओके। तो अब हम लोग सीख सकते हायर पोटेंशियल माइनस लोअर पोटेंशियल, हायर पोटेंशियल माइनस लोअर पोटेंशियल is equals to I into R equivalent, R या फिर R equivalent, R equivalent आपने क्यों बता कि single effective resistance, single effective resistance between terminal A and B, single effective resistance between terminal A and B, ये हुआ तुम्हारा R equivalent। ये सर क्या है, ये एक लिखने का स्टाइल जो हम लोग यूज नहीं करेंगे, ये बच्चे को समझाने के लिए है, हम लोग कुछ और स्टाइल यूज करेंगे सर, कुछ और स्टाइल यूज करेंगे, एक ही स्टाइल यूज करेंगे, सारा सम बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। ये स्टाइल तुम्हें और कोई नहीं सिखाएगा, जो अभी मैं सिखाने वाला हूं क्लास 10 में तो नहीं सिखाएगा, बट अगर यूज करोगे तो सारा सम बनेगा। चलो सर वो स्टाइल सीखते हैं। पहले ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, लिख लेना नाउ सर क्या स्टाइल सीखने वाले हैं सर, अगर इफ ए इज हायर, इफ ए इज हायर तो करंट भाई यहां से जाएगा, हां सर करंट यहां से जाएगा। सर एक स्टाइल देखो,
इनिशियल पोटेंशियल, मतलब जहां से स्टार्ट कर रहे हो, मतलब स्टार्टिंग पोटेंशियल, या फिर इनिशियल को छोड़ के तुम इसको स्टार्टिंग पोटेंशियल कर दो, प्लस पोटेंशियल ड्रॉप, प्लस ऑल द पोटेंशियल ड्रॉप इज इक्वल्स टू द फाइनल पोटेंशियल। बस इसको याद रखो, क्लास 12 में जब तुम उठोगे और ये सब देखोगे तब पता चलेगा, अरे भाई सर ने तो बहुत कुछ पहले से ही बोल के रखा थे। हाँ सर, स्टार्टिंग पोटेंशियल प्लस द पोटेंशियल ड्रॉप इज इक्वल टू द फाइनल पोटेंशियल। अब देखो तुमको मैं एग्जांपल के तौर दिखा रहा हूं। सोच लो रेजिस्टेंस का। अच्छा भाई रेजिस्टेंस का वैल्यू क्या है, भाई यूनिट क्या है रेजिस्टेंस का, एक बार लिख देते भाई। यूनिट ऑफ आर इज ओम, इसको साइन ऐसे दिया जाता है भाई, देख लेना। सोचो ये 10 है, 10 ओम है और करंट जा रहा है 2 एम्पियर। अब मुझे लॉजिकली बताओ भाई, करंट जब रेजिस्टेंस में से जाएगा तो तुम्हारा जो पोटेंशियल ड्रॉप वो बढ़ेगा या फिर घटेगा? सर एक लॉजिक ने बताया कि बच्चे ने बोला था कि सर करंट ऑलवेज फ्लोस फ्रॉम हायर टू लोअर पोटेंशियल। यस, सो इफ वी मूव फ्रॉम ए टू बी, इफ वी मूव फ्रॉम ए टू बी देन पोटेंशियल डिक्रीजेस। तो सर एक स्टाइल है, देखो VA पोटेंशियल डिक्रीज मतलब क्या हुआ? अगर तुम डिक्रीज किया इसका मतलब हुआ चेंज इज नेगेटिव। ये इनिशियल है डिक्रीज। सपोज एक नंबर देखो 5, 10, 15, ये नंबर इंक्रीज होते जा रहे हैं, है ना? सो आई सी द चेंज इज पॉजिटिव। अगर उल्टा हुआ 18, 15, 12, यहां पर क्या होगा, यहां पर मैं क्या कहूंगा, द चेंज इज नेगेटिव। क्यों चेंज? बिकॉज चेंज का मतलब हुआ चेंज। ये जो चेंज हम लोग यूज करते हैं, फाइनल माइनस इनिशियल इज द चेंज। चेंज का मतलब क्या हुआ, कोई भी दो कॉन्सिक्यूटिव के बीच चेंज होता है। सपोज 10 - 5, 15 - 10, ये होता है चेंज। तो वी ए प्लस चेंज क्या होगा? अच्छा चलो ये यहां पर लिखते हैं सर, VA प्लस तुम यहां पर जा रहे हो, तुम देखो तुम करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो ना, हाउ आई एम मूविंग। अब तुम एक चीज देखना पड़ेगा, तुम करंट के डायरेक्शन पे जा रहे हो। हां सर मैं करंट के डायरेक्शन पे जा रहा हूं। अगर तुम करंट के डायरेक्शन पे जाते हो तो पोटेंशियल डिक्रीज होगा, अगर तुम करंट के डायरेक्शन पे जाते हो तो पोटेंशियल डिक्रीज होगा, बट अगर तुम ऑपोजिट ऑफ डायरेक्शन में जा रहे हो तो पोटेंशियल इंक्रीज होगा। तो यहां पर मैंने शुरू कहां से की सर, यहां पर मैंने ए से शुरू की, मैं इस तरफ जा रहा हूं तो पोटेंशियल क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो चेंज क्या हुआ, चेंज हुआ नेगेटिव। क्या चेंज हो गया सर, -20। सर -20 कहां से आ गया सर, I into R is 20 is equals to, पहुंच कहां पर तुम गए, पहुंच गए तुम VB में। तो सर इसको और स्टाइल से लिखो, VA - VB, यही है सर। मैंने एक स्टाइल तुमको समझाया, ये स्टाइल तुम कहीं भी यूज कर सकते हो। सो अगर तुम करंट के डायरेक्शन की तरफ जा रहे हो, सो वन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इफ वी मूव इन द direction of current, if we move in the direction of the current, potential decreases. If we move in the opposite direction of the current, potential decreases. So this I think is one of the most important segment of this chapter, current electricity. One of the most important segment of this chapter of current electricity. Please have a look. Okay, sir. So let's move on to the next segment.
Now sir, what is the next segment? Next segment में भाई आ रहा है तुम्हारा क्या आ रहा है? Next segment में एक बैटरी के तरफ मैं दिखा रहा हूँ। चलो। सर अच्छा सिंपल सा एक बैटरी डालो, सिंपल सा बैटरी डालो। ये वाला बड़ा सा लाइन है, ये छोटा सा लाइन है, ओके? बड़ा सा लाइन है, छोटा सा लाइन है। ये बड़ा सा लाइन को हम लोग पॉजिटिव नहीं कहेंगे आज से, इसको हम लोग बोलेंगे हायर पोटेंशियल और इसको हम लोग बोलेंगे लोअर पोटेंशियल। तो भाई जो टर्मिनल बड़ा वाला के सामने हो उसको हम लोग बोलते हैं हायर पोटेंशियल, जो छोटे के सामने हो उसको हम लोग बोलते हैं लोअर पोटेंशियल। तो देखो सर, इसका अगर वैल्यू है 10 वोल्ट, इसको अगर वैल्यू है 10 वोल्ट, तो हम लोग क्या बोलेंगे? वी ए माइनस वी बी इज इक्वल्स टू 10 वोल्ट। क्लियर? अगर तुम यहां से यहां जा रहे हो तो तुम हायर से लोअर जा रहे हो, तो ये भी एक स्टाइल है लिखने का, वी ए प्लस प्लस। मैंने क्या बताया था? पोटेंशियल चेंज बताया था ना तुमको, हाँ है ना? प्लस द पोटेंशियल चेंज इक्वल्स टू वी बी। तो क्या चेंज हुआ? तुमने बड़ा से लेकर छोटे पे चला गया, फ्रॉम बिग टू स्मॉल। सो व्हाट्स द चेंज? द चेंज इज नेगेटिव, द चेंज इज नेगेटिव, माइनस 10 इज इक्वल्स टू वी बी। सी द स्टाइल ऑफ राइटिंग, दिस स्टाइल इज वेरी इंपॉर्टेंट। Now, sir, now I will do the complex thing. Complex चीज करते, सब कुछ मिला के करते। चलिए सर, now, अच्छा ये, अच्छा चलो, अब I का वैल्यू है 2। अब क्वेश्चन ये है कि सर ये बैटरी से करंट जा रहे? भाई नहीं, ये बैटरी से करंट नहीं जा रहे। सोचो बाहर बहुत कोई सर्किट वर्किट वगैरह है, बाहर कोई बड़ा सा सर्किट है, हमें जानने की कोई जरूरत नहीं। हमें क्या करना है? A से B तक एक्सप्रेशन लिखना है। व्हाट वी नीड टू डू? वी नीड टू राइट द एक्सप्रेशन। तुम्हें भाई क्या लिखना है? सर हमको एक्सप्रेशन लिखना है, हमें और कुछ जानने की जरूरत नहीं है कि कैसे क्या हो रहा है। भाई मार्कर कहां गया? मार्कर भाई, मार्कर भाई आप कहां गए हो? मार्कर भाई तो यहीं पर है भाई। तो हमें एक्सप्रेशन लिखने के लिए क्या चीज का जरूरत है? पहले तुम्हें जानना पड़ेगा कहां से शुरू किया। सर हमने वी ए से शुरू किया, पक्का? सर पहला छोटा आया फिर बड़ा आया, छोटे से बड़े जब तुम मूव कर रहे हो तो दैट मीन्स यू आर मूविंग फ्रॉम लोअर टू हायर। तो प्लस जो चेंज होगा ये चेंज होगा पॉजिटिव चेंज, प्लस जो चेंज होगा ये क्या चेंज होगा? पॉजिटिव चेंज। नाउ अब तुम करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो, देखो करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो। करंट के डायरेक्शन के जाने का मतलब क्या हुआ? सर करंट के डायरेक्शन के जाने के मतलब फ्रॉम हायर टू लोअर, मतलब ये पॉइंट हायर या ये पॉइंट लोअर। तो करंट के डायरेक्शन में जाओगे तो तुम्हारा पोटेंशियल ड्रॉप होगा। कितना ड्रॉप होगा सर? 2 × 50 -100। पहुंच गए तुम कहां पर? पहुंच गए सर, पहुंच गए हम। कहां पर तुम पहुंच गए भाई? हम वीबी पे पहुंच गए। तो सर ऐसे लिख सकते हो वी ए माइनस वी बी इज इक्वल टू 90, वी ए माइनस वी बी इज इक्वल टू 90। सो दिस इज अ स्टाइल ऑफ राइटिंग एन एक्सप्रेशन। आई होप यू हैव गॉट दिस थिंग क्लियर। नाउ वी विल प्रोसीड ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ रेजिस्टेंस इन सीरीज एंड रेजिस्टेंस इन पैरेलल। Before that, before going into this topic, we have to understand this well. Let's do the next one. Sir,
एक चीज बताओ, मैं एक ही जगह पे बना रहा हूं, पहले तुम्हें इसका सेंटीमेंट को जानने जरूरत है कि है क्या ये पैरेलल सीरीज। कुछ नहीं है सर, सीरीज का मतलब क्या हुआ, व्हेन वी वी से कि समथिंग इज इन सीरीज, समथिंग इज इन सीरीज, ओके, रेजिस्टेंसेस आर सेड टू बी इन सीरीज व्हेन connected by a single wire, एक सिंगल सतार है भाई, वो अगर है तो रेजिस्टेंस सीरीज में रहेगा, and no interconnection, कोई इंटरकनेक्शन मतलब नो इंटरकनेक्शन ऑफ एनी अदर वायर, कोई दूसरा वायर आके अगर, अच्छा इसको रेजिस्टेंस पैरेलल को बाद में करेंगे, चलो सीरीज को ही करते हैं, पैरेलल को बाद में करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, मतलब और कोई वायर बीच में नहीं आ रहा है, उसी को हम सीरीज बोलेंगे, मतलब देखो सर आर वन आर टू आर थ्री, ये टर्मिनल ए है, ये टर्मिनल बी है, ये हुआ तुम्हारा सीरीज का कनेक्शन, मतलब यस आर वन आर टू आर थ्री इन सीरीज, ध्यान से देखो इन सीरीज बिटवीन ए एंड बी, ये लिखना पड़ेगा, दिस इज इन सीरीज बिटवीन ए एंड बी, बस मैंने एक एक्स्ट्रा तार जोड़ दिया, एक्स्ट्रा तार भी अगर मैं जोड़ दूं कहीं पर जोड़ दिया सर, अगर ये हो गया, पर सर ये तो एक प्लेन वायर है भाई, भूल जाओ, एक एक्स्ट्रा वायर आ गया ना, आ गया, एक कंटिन्यूअस वायर नहीं रहा, नहीं सर कंटिन्यूअस वायर नहीं रहा, सो आर वन आर टू एंड आर थ्री आर नॉट इन सीरीज, आर नॉट इन सीरीज, सीरीज पे नहीं है सर, ये सीरीज पे नहीं है, तो ये सीरीज पे ही है नहीं, बस इसको ध्यान में रखना पड़ेगा, नॉट इन सीरीज, तो ये तुमको जानना है। अब सर हम करेंगे क्या, पहला तुम्हें आइडेंटिफाई करना है कि एकदम सेम सेम लाइन पे है, हाँ है, फिर क्या करना है, हमारा एम है टू सिंप्लीफाई द सर्किट, टू सिंप्लीफाई द सर्किट, बट द मेन करेंट वोंट चेंज, इंग्लिश को थोड़ा ध्यान से देखो सर, जो मेन करेंट होगा, जो मेन करेंट सर्किट पे जाएगा वो चेंज नहीं करेगा, द मेन करेंट वोंट चेंज। तुम ऐसा करो मतलब ये तीनों को हटा के मैं एक लाऊंगा, पर जो करंट फ्लो कर रहा था वो चेंज नहीं होना चाहिए, मेन करंट वोंट चेंज इन द ब्रांच, ब्रांच में से जो मेन करंट होगा वो चेंज नहीं करना चाहिए। चलो सर एग्जांपल के तौर पे हम लोग देखते हैं, यही था सर आर वन आर टू आर थ्री, सोचो करेंट यहां से जा रहा है ए से बी, सर क्या आपको वो एक्सप्रेशन याद है, हाँ याद है सर, तुम करंट के डायरेक्शन में जा रहे हो, हाँ सर मैं करंट के डायरेक्शन में जा रहा हूं, तो क्या होगा माइनस आई आर वन, बहुत बढ़िया, यहां पर माइनस आई आर टू, बहुत बढ़िया,
माइनस आर आर थ्री। बहुत बढ़िया, पहुंच गए कहां पर सर? सर मैं बी बी पे पहुंच गया, तो इसको भाई थोड़ा स्टाइल मार के लिखो, बी ए माइनस बी बी हो गया आई इंटू आर वन प्लस आर टू प्लस आर थ्री, आई इंटू आर वन प्लस आर टू प्लस आर थ्री। अब क्या सर, अब इसको आप पूरा हटा के एक ही रेजिस्टेंस पे डालो, एक ही रेजिस्टेंस सर, एक ही रेजिस्टेंस। हाँ ये देखो भाई, एक ही रेजिस्टेंस आर डैश, एक ही रेजिस्टेंस आर डैश ए और बी। बट सर करंट, करंट वही होना चाहिए, मैंने क्या बोला कि करंट चेंज नहीं होना चाहिए। तो अब क्या होगा सर, वी ए माइनस आई इंटू आर डैश पहुंच गया वी बी पे। अब क्या बना सर, वी ए माइनस वी बी आई इंटू आर डैश, आई इंटू आर डैश। सर अब कंपेयर करो, अब कंपेयर करो दोनों को। सर कंपेरिजन के बाद तुमको क्या नजर आता है, ये आर डैश तैयार हुआ, ये किसके वजह से तैयार हुआ, आर वन प्लस आर टू प्लस आर थ्री, आर वन प्लस आर टू प्लस आर थ्री, ऐसे तैयार हुआ हमारा आर डैश। ये बन गया इफेक्टिविटी ऑफ अ रेजिस्टेंस, मतलब तुम तीनों रेजिस्टेंस को क्लब करके एक रेजिस्टेंस पे ला सकते हो। कंडीशन क्या है, कंडीशन है तीनों को सेम लाइन में होना चाहिए, तब मैं ये ऐसा यूज कर सकता हूं, तब मैं ऐसा यूज कर सकता हूं। ओके, सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ रेजिस्टेंस इन सीरीज, हाउ वी आर सिंप्लीफाइंग द होल सिनेरियो इन द नेक्स्ट क्लास। चलो लेट्स एंड द क्लास राइट नाउ अप टिल ओवर हियर। ओके, इन द नेक्स्ट क्लास वी विल बी स्टडी ऑल अबाउट सीरीज एंड द पैरेलल सर्किट्स, एंड द नेक्स्ट क्लास विल बी वेरी इंटरेस्टिंग। ओके चलो, बाय बाय।